सत श्री अकाल दोस्तों, मेरे चैनल में तुहाडा स्वागत है। दोस्तों की हाल चाल जे। दोस्तों ठंड का मौसम है तो ठंड के मौसम विच जुकाम होना एक आम जी गल है, क्योंकि आपां नूं थोड़ी जी भी सर्दी लगी नहीं तो जुकाम शुरू हो गया। तो दोस्तों ये जुकाम के नाल बड़ी ही परेशानी आउंदी है, नक बंद हो जाता है, साह लैण विच तंगी आउंदी है। हो सकता है कि इनू उस तरह से इनू आम जी ही बीमारी देखिया जाता है, बहुता वड्डी प्रॉब्लम नहीं है। पर जे ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ सही तरीके ਨਾਲ इलाज ना कराइए तो ये छोटी जी बीमारी बहुत वड्डी बन जाती है तो फेफड़ियां उत्ते बलगम जम जानी तो नमूनीए होने का भी डर होंदा है। तो दोस्तों ये वास्ते आप कई बार मैडिसन भी नहीं खाते तो अपने आप ठीक भी हो जाता वा। पर तुहानूं मैं एक छोटा जिहा नुस्खा दसदा वां जिहदे नाल तुहानूं बहुत ही जल्दी फर्क पेगा तो बहुत ही तुसीं जल्दी ठीक हो जाओगे। दोस्तों एक लैना वा चिमचा बेसन का ते उन्होंने देसी घ्यो विच भुन लियो। देसी घ्यो विच भुन के ते उहदे विच ही एक गिलास दुध पा दिओ। ते दोस्तों उन्होंने घटो घट भी 2 या 3 मिनट तक थोड़ा जिहा उहनूं गर्म कर लो ते उहनूं गर्म गर्म ही पीना है। उहनूं गर्म गर्म पीण दे नाल ही तुसीं देखोगे तुसीं रातों रात तुहाडा जुकाम जो खत्म हो जाएगा, जुकाम चुटकियां विच उड़ जाऊगा। ते दोस्तों दूसरा तरीका हैगा है कि एक चिमचा खसकास का ਉਹਨੂੰ भी इस तरीके नाल देसी घ्यो विच भुन लिओ ते ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ भी इस तरीके नाल ही एक गिलास दुध पा के ਉਹਨੂੰ भी गर्म कर लिओ ते ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ आ ਦੁੱਧ ही। ਉਹਨੂੰ ਪੀਣ ਨਾਲ भी ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ੁਕਾਮ जो ਚੁਟਕੀਆਂ ਵਿੱਚ उड़ जाऊगा, एक दिन ਵਿੱਚ ही खत्म हो जाऊगा। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਤਜਰਬਾ ਜਿੰਨੂੰ भी ਜ਼ੁਕਾਮ ਲੱਗਾ करके देखियो, जे ना फर्क पवे तो फिर क्यों। ये बहुत ही वधिया ते परफेक्ट ते इलाज आ। ਤੁਹਾਨੂੰ कोई भी मैडिसन खाने की लोड़ नहीं, कोई भी दवाई खाने की लोड़ नहीं है। बस ਇਹੋ तरीका तुसीं अजमा लो, ਇਹੋ उपाय कर लो ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚੁਟਕੀਆਂ ਵਿੱਚ ठीक हो जाओगे। ਤੁਹਾਨੂੰ कुछ भी करने की लोड़ नहीं। अगर ਤੁਹਾਨੂੰ मेरी वीडियो ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ तो चैनल सबसक्राइब कर लिओ ਤੇ बैल आइकन ਦਾ बटन दबा दिओ ताकि ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਹੋਰ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ देसी नुस्खे वाली वीडियो मिलदियां रहन। धन्यवाद।